इस आदमी को जंगल में गड्ढे के अंदर तोते के बच्चों का घोंसला मिला जो अपनी माँ को खो चुके थे और लंबे समय से भूखे थे। आदमी को एहसास हुआ कि इन तोतों को खास देखभाल की जरूरत है, इसलिए वो उन्हें डॉक्टर के पास ले गया, जहाँ डॉक्टर ने उनकी हालत को देखते हुए उन्हें अपनाने का फैसला किया। डॉक्टर की देखभाल में बच्चे खूबसूरती से बड़े हुए और उनके पंख मानो किसी पेंटिंग की तरह शानदार बन गए थे। उनकी शरारतों के बावजूद वो कभी भी उन पर गुस्सा नहीं किया, बल्कि उन्हें और भी प्यार से रखा। समय के साथ उनके बीच एक खास रिश्ता बन गया जो बेहद ही प्यारा और